हेलो एंड वेलकम टू द करंट अफेयर्स गाइस, दिस इज द मॉर्निंग 5 AM और आप सबका स्वागत है हमारे आज के सेशन में। चलिए शुरू करते हैं एंड ये रहा आपका हमारा आज का मोटिवेशनल कोट, आई एम कमिंग फॉर एवरीथिंग दे सेड आई कुडंट हैव। मैं वो सब कुछ करना चाहता हूँ, वो सब कुछ कर रहा हूँ जो लोग कहते थे मैं कभी नहीं कर सकता। चलिए शुरू करते हैं, जल्दी से दिखाते हैं आपको। पहला सवाल, व्हाट परसेंट ऑफ जीडीपी एट द करंट मार्केट प्राइसेस विल द गवर्नमेंट हैज डिसाइडेड टू हैव फॉर द लिमिट ऑफ द ईसीबी स्पेशली बाय द आरबीआई इन इंडिया। एंड द आंसर इज, इट इज ऑप्शन बी, दैट इज 6.5%, जो एक्सटर्नल कमर्शियल बोरिंग होती है, जो कि एक प्रकार का आपका फॉरन लोन होता है, दैट इज टेकन फ्रॉम एन ओवरसीज बैंक और ओवरसीज कंपनी टू इंडिया। उसमें जो मैक्सिमम रहेगा वो रहेगा 6.5%। जीडीपी कितना भी रहे, इट शुड नॉट एक्सीड द 6.5% ऑफ द जीडीपी अमाउंट, उससे ज्यादा होना नहीं चाहिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर सिविल एविएशन has recently launched an official mobile application for Global Aviation Summit 2019. Name the minister. इनमें से कौन नागरिक उड्डयन के मंत्री हैं? And the answer is, it is option D, that is Jayant Sinha. Next सवाल पे आते हैं। Which of the following cities will the Global Aviation Summit 2019 in January take place? And the answer is, it is option A, that is Mumbai. Mumbai में आपका Aviation Summit हाल ही में होगा। आगे बढ़ते हैं। The US regulator FAA, जिसका पूरा नाम है Federal Aviation Administration, has retained the highest aviation safety standards for India. What is that highest rating? वो highest rating को यहाँ पर क्या कहा गया है? And the answer is, it is option D, that is category 1. It has been more than 3 years since the FAA has confirmed this particular status for India. अगर हम category 1 की बात करें, it basically assesses the state in which there is continuous service of the US in normal manner for the aviation in response to the Indian service. दोनों ही जगहों पर बराबर मात्रा का सेफ्टी स्टैंडर्ड्स है and इस वजह से कैटेगरी 1 दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। Under the Adopt Ahead scheme, Qutub Minar and Ajanta Caves have been adopted by which of the following organizations? अभी हाल ही में करीब 10 monuments को और adopt किया गया है इसमें। This particular scheme is basically under the Ministry of Tourism and Culture. बहुत famous हुआ था आपका लाल किला जब उसको add किया गया था ना, और अब Ajanta Caves and Qutub Minar इनको भी किस organization ने adopt किया है? And the answer is, it is option A, that is Yatra Online. इसको इन्होंने हाल ही में अडॉप्ट किया है। आगे बढ़ते हैं। Who has been awarded the Scotch Chief Best Chief Minister of the Year Award for 2017? इनमें से कौन से मुख्यमंत्री को Scotch Best CM का अवार्ड दिया गया है 2017 के लिए? And the answer is, it is Mamata Banerjee. Scotch की अगर बात करें, जो कि ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें भी करीब 10 से ज्यादा नॉट 10 से ज्यादा बल्कि करीब 40 से ज्यादा अवार्ड दिए गए थे वेस्ट बंगाल की वजह से भी, ये आपका न्यूज में था। आगे बढ़ते हैं। द यूनियन मिनिस्टर ऑफ State Independent Charge Jitendra Singh recently launched the IGOT. What does I stand for in IGOT? Well, the answer is, it is option B, that is integrated. और अगर यहाँ पर बात करें तो दोस्तों, इसका जो फुल फॉर्म है, that is integrated government online training program, जिसको डेवलप किया है by the DIPP, which works under the Ministry of Personnel, Public Grievances and Pensions. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। The Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change launched the Asiatic Lion Conservation Project to protect and conserve the population of the lion and its ecosystem. What is the total budget? Asiatic Lion के लिए एक comprehensive संरक्षण की परियोजना बनी है। सवाल है, कितना amount इसके लिए रखा गया है 3 सालों के लिए? The answer is option E, that is 97.84 crore. आगे बढ़ते हैं। With which of the following countries has India held the first ever meeting of the high level mechanism on cultural and people to people exchanges? इनमें से किसके साथ भारत ने हाल ही में एक high level meeting की सांस्कृतिक और व्यक्ति दर व्यक्ति सद्भाव या फिर people to people exchange के लिए? Well, the answer is, it is option C, that is China. हमारी जो विदेश मंत्री सुषमा स्वराज जी एंड जो फॉरेन मिनिस्टर या फॉरेन मिनिस्टर के सिमिलर पोस्ट पे हैं, वांग ही ने इस पर्टिकुलर मीटिंग को चेयर किया, जो कि न्यू दिल्ली में आपके हुई। आगे बढ़ते हैं। The government has decided to infuse an additional outlay to cash staff public sector banks. What is that particular amount? Kitna amount an additional is saal proposal diya hai government ne
फॉर द रिकैपिटलाइजेशन ऑफ बैंक, जिससे कि उनकी एनपीएस कम हो जाए और उनको जो प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के अंदर उनका रोल आता है उसको भी कम किया जाए. द आंसर इज इट इज ऑप्शन बी, दैट इज 41,000 करोड़. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे चलते हैं. हु द फॉलोइंग, आसान सवाल है, हु द फॉलोइंग हैज बीन अपॉइंटेड एज द न्यू कोच ऑफ द इंडियन वुमेन्स टीम. वेल इट इज डब्ल्यू वी रमन. ही हैज रिप्लेस्ड रमेश पवार एज अ वुमेन्स टीम कोच. गैरी कर्स्टन वाज द फ्रंट रनर, पर इनको ये पोस्ट दिया गया. एंड अभी हाल ही में इंडिया 19 जो वर्ल्ड कप हुआ था उसमें इंडिया रीच सेमीफाइनल्स एंड देयर वर वेरियस कंसर्न्स कि शायद रमेश पवार से नहीं बन रही है, मिताली राज एंड हरमनप्रीत कौर में नहीं बन रही है. सो बिकॉज ऑफ द seasons नया कोच बनाया, उनका नाम रमन. ही हैज बीन अ वेरी गुड कोच फॉर द तमिलनाडु रणजी टीम. आगे बढ़ते हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट इज द बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट इन स्टार्टअप्स एज पर द डीआईपीपी. वेल द आंसर इज इट इज ऑप्शन ई, दैट इज गुजरात. गुजरात आपका इसमें नंबर वन स्टेट आपका बना. इट वाज रिलीज्ड बाय द लिस्ट वाज रिलीज्ड बाय द रैंकिंग बेसिकली वाज रिलीज्ड बाय द डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रियल पॉलिसी एंड प्रमोशन. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं. लोकसभा ने इनमें से कौन सा, लोकसभा हैज रिसेंटली पास द कंज्यूमर प्रोटेक्शन बिल 2018 दैट सीक्स टू रिप्लेस विच ऑफ द फॉलोइंग लॉ. इनमें से कौन से लॉ को वो एक तरह से रिप्लेस करेगा. दोस्तों इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन सी. एक करेक्शन कर लीजिएगा, आंसर आपका 2016 नहीं, आंसर इज ऑप्शन सी, दैट इज कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट. मैं इसको करेक्शन भी कर दूंगा वीडियो में ताकि आपको दिक्कत ना हो, पर यहाँ पर ऑप्शन सी सही आंसर, ऑप्शन ए आपका सही आंसर नहीं है. There will be a dispute commission that will be set up, जो कि स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और नेशनल लेवल पे भी आपका बनेगा, और इसमें ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है उनको भी एडअप किया गया है. आगे बढ़ते हैं. हु इज द प्रेजेंट मिनिस्टर फॉर कंज्यूमर अफेयर्स फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन. ये न्यूज में है और उम्मीद है कि शायद ये अभी ना रहे साथ में एनडीए के. इट इज रामविलास पासवान ऑफ द एलजेपी. एंड लास्ट क्वेश्चन, वॉट डज सी स्टैंड फॉर इन ईसीबी. एंड द आंसर इज इट इज ऑप्शन ए, दैट इज कमर्शियल. द फुल फॉर्म इज एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग. मैंने पहले बताया, व्हेन एन ओवरसीज लोन और अ फॉरेन लोन इज गिवन बाय अ फॉरेन बैंक टू एन इंडियन कंपनी, वो आपका ईसीबी का पार्ट होगा. अब आते हैं आज के होमवर्क पे. ये रहा आपके सामने पहला सवाल, फांगपुई नेशनल पार्क या फांगपुई ब्लू माउंटेन नेशनल पार्क, इनमें से कौन से स्टेट में पड़ता है. नेक्स्ट सवाल पे आते हैं. जे जे लाल पेकुलवा इज एन इंडियन प्रोफेशनल बीच स्पोर्ट. एंड लास्ट क्वेश्चन, विच रिवर इज नोन एज द सोरो ऑफ बिहार. तो ये थे दोस्तों हमारे 15 सवाल और ये थे 3 सवाल. आई होप आपको सब पसंद आया होगा. मिलते हैं अब आपसे हम नेक्स्ट टर्न पे सुबह 5 बजे. तो दोस्तों 5 बजे उठने की आदत डाल दीजिए, उठ जाओ, भला हो जाएगा मेरा भी आपका भी. एंड आई होप अधिक से अधिक लोगों को आप वीडियो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे एंड इस वीडियो को सब्सक्राइब भी करेंगे. बट डू लाइक द वीडियो. इसका डाउनलोड, इसका पीडीएफ आपको सुबह 7 बजे तक इस पर्टिकुलर डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा आज से. बाय गाइस, टेक केयर. खत्म हो गया सर, बाय गाइस.